हेलो एंड वेलकम टू आवर चैनल। आज मैं आपको बताने वाला हूँ, यह है वेल्डिंग सिलेंडर। इसको ऑटोमेटिक प्लास्टिक प्रोडक्ट डिज़ाइन में इसका वाइडली यूज़ होता है। इसका एज अ फिक्सेशन और एज अ लोकेटर यूज़ करते हैं। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि इसे किस तरह डिज़ाइन करते हैं। ये डिज़ाइन करने में बहुत ही सिंपल है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक न्यू फाइल ओपन करते हैं। इसके बाद हम चलो न्यू फाइल ओपन करते हैं। हमें एक कोई भी पार्ट ओपन करना है, तो यहाँ पे हम पार्ट सिलेक्ट करेंगे। ओके, ये देखिए हमारा पार्ट ओपन हो गया है। इसके बाद अब हम चलो पहले सबसे पहले सारा प्रोडक्ट का नाम चेंज करते हैं। तो मैंने उस नाम पे प्रॉपर्टीज़ में गया, उसके बाद ग्राफिक्स, उसके बाद प्रोडक्ट। यहाँ पे मैं अब वेल्डिंग सिलेंडर टाइप करता हूँ और ओके। नाउ वी हैव टू हाइड ऑल दिस प्लेन and take a new point. चलो हम यहाँ से अब यहाँ से नहीं, तो हम यहाँ से पार्ट डिज़ाइन में चलते हैं। तो मैकेनिकल डिज़ाइन, पार्ट डिज़ाइन। इसके बाद हम एक पॉइंट लेने वाले हैं यहाँ पे, उस पे पूरा डिज़ाइन करेंगे। तो ये देखिए मैंने पॉइंट लिया, कोऑर्डिनेट 0 0 0। इसका एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट 0 है। चलो ओके करते हैं। तो ये रहा हमारा और पॉइंट। इसको इंटरफेस पॉइंट भी कहते हैं। ये फीचर का मेन पॉइंट होता है, जहाँ से फीचर प्लेस करने में हमें बहुत आसानी होगी। मैंने उस पॉइंट पे एक एक्सेस सिस्टम डाल दिया, इंसर्ट एक्सेस सिस्टम से। तो ये देखिए एक्सेस सिस्टम आ गया। यहाँ से करंट को ऑफ करके ओके करके रखना है। तो ये रहा हमारा एक्सेस सिस्टम, उस पॉइंट पे आ गया है। नाउ वी विल डिज़ाइन वेल्डिंग फिक्चर। सबसे पहले हमें एक बॉडी को इंसर्ट करना है। तो ये यहाँ पे देखिए एक बॉडी है। तो सबसे पहले हम एक बॉडी इंसर्ट करेंगे। दिस इज अ बॉडी सेकेंड। नाउ वी विल स्केच ऑन एक्स वाई प्लेन। हियर you should do sketch on positional sketch. This is a position sketch. Look at this guys, this icon. Now here reference is a reference xy plane और origin में टाइप है, जहाँ पे हमें प्रोजेक्शन पॉइंट सेलेक्ट करना है। उसके बाद जो हमने पॉइंट लिया था उस पॉइंट पे क्लिक करेंगे। दिस इज अवर पॉइंट, पॉइंट नंबर 1। दिस इज अ पैरेलल टू लाइन। तो मैंने एक्स एक्सिस को पैरेलल ले लिया। ओके, नाउ वी आर इन स्केचर वर्कबेंच। Here we have to draw two circles. So let's see how to draw two circles. Now we will constrain that circles. First circle is diameter is 6 and second circle diameter is 4. This is a standard because वेल्डिंग सिलेंडर को वेल्ड करने के लिए जो सोनोट्रोड यूज करते हैं उसके डायमीटर्स के हिसाब से हमें वेल्डिंग सिलेंडर का ये डायमेंशन रखना पड़ता है। तो हमने इसका आईडी 4 mm रखा है और इसका ओडी 6 mm रखा है। इसके बाद हम इसको पैड करेंगे। तो हमें पैड बोथ साइड करना है। तो पहले डायरेक्शन में मैं 10 mm एंड सेकेंड डायरेक्शन में 15 mm करता हूँ। गलती से -15 हो गया, इसे हम +15 करेंगे। तो हमने ये 2 सर्कल को पैड किया है। ये देखिए ये सर्कल पूरा सर्कल हमें सर्कल नहीं दिखाई दे रहा है, इसीलिए हमें को एक सेटिंग करना पड़ेगा। इसके लिए टूल के बाद ऑप्शंस,
टूल के बाद ऑप्शन, ऑप्शन में हम जनरल में जाएंगे, डिस्प्ले इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं, हमें डिस्प्ले ही जाना है। डिस्प्ले में हमें परफॉर्मेंस में जाना है, और परफॉर्मेंस में ये वैल्यू है हमें 0.2 का, इसको 0.02 रखना है। अब आप यहाँ से देख सकते हैं वो सर्कल, पूरा सर्कल दिखाएगा, और ये देखिए पूरा सर्कल दिखने लगा है हमें। अभी ये लाइन टाइप था, सारे लाइन एक दूसरे को जोड़े थे। नाउ वी विल ऐड वन मोर, नो बिफोर दैट वी हैव टू गिव हियर ड्राफ्ट। तो वी विल गिव ए ड्राफ्ट टू क्लियर कोर एंड कैविटी। I will explain you at the last how to clear. We have selected outer and inner surface. Neutral element is the top surface. Preview. Okay. Here I have provided 5 degree to view how, यहाँ पे हमें मटेरियल एडिशन करना है, इसलिए हमने यहाँ पे 0.5 का डिग्री का ड्राफ्ट दिया है, जिससे हमें कोर कैविटी में क्लियर होगा। इस पार्ट को हमें कोर कैविटी में क्लियर करना है। नाउ इंसर्ट वन मोर बॉडी आया इंसर्टेड। इस बोर्ड में हम रिफ्स ड्रॉ करेंगे। रिफ्स इस वेल्डिंग सिलेंडर को सपोर्ट के लिए ड्रॉ करते हैं। कॉमनली इन जनरली इंडस्ट्री में 4 रिफ्स ड्रॉ करते हैं, 90 डिग्री 90 डिग्री। अगेन हमें पोजीशन स्केच में जाना है, XY प्लेन पे हमें स्केच ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पे हमें लो लाइट मोड एंड ऑन करना है, जिससे हमें हमारे बैकग्राउंड की कोई भी डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए। तो मैंने लाइन कमांड लिया, और यहाँ पे डिपेंडेंसी अभी आ रही है, इसलिए मैं यहाँ पे गया और यहाँ से लो लाइट मोड। तो अब क्या होगा, बैकग्राउंड का कोई डिपेंडेंसी स्केच पे नहीं आएगा, ये स्केच इंडिपेंडेंट रहेगा। इसके बाद वन मोर लाइन ड्रॉ करेंगे। These two lines are 90 degree. Angle between these two lines are 90 degree. Now these 2 points symmetry with vertical axis. हमें इसको कंस्ट्रेंट करना है, सिमेट्री। ओके, अगेन फर्स्ट पॉइंट जूम आउट किया, सेकंड पॉइंट यहाँ पे कंट्रोल प्रेस करके रखना है, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड एक्सिस। ओके, अगेन वी विल कंस्ट्रेंट इट एज अ सिमेट्री। ओके, नाउ वी विल provide dimensions to that line. This here is the dimension is a 16 mm. Both lines should be equal. This also 16 mm. Now we will exit from this workbench. Now pad it. रिवर्स डायरेक्शन, ये ऊपर आ रहा है तो हमें रिवर्स डायरेक्शन चाहिए। इसकी थिकनेस हम 0.4 0.8 रखेंगे, तो 0.4 बोथ साइड करेंगे। तो इसके लिए हमें क्या करना है, न्यूट्रल फेवर करना है। यहाँ पे ये नीचे वाला न्यूट्रल फेवर, ये देखिए सिमेट्री आ गया 0.4 बोथ साइड। इसके बाद हम इसको रिवर्स डायरेक्शन करेंगे, इस एरो से भी कर सकते हैं, और यहाँ पे रिवर्स डायरेक्शन नाम का एक कमांड भी है, दोनों में से कोई भी यूज कर सकते हैं हम। और वी विल गिव पैड एज अ 20 mm. ओके, 15 mm.
Now this welding cylinder is like this. Now we will provide draft to external faces. Select external faces. Okay. Now I have selected. Now reference neutral element is top face. Pulling direction is a Z. हमें Z रखना है। ये देखिए यहाँ पे हमने मटेरियल एडिशन वाला ड्राफ्ट दिया है, तो हमने यहाँ पे एनालिसिस के लिए 5 किया है। अब यहाँ पे 0.5 करेंगे क्योंकि हमें 0.5 देना है। और पुलिंग डायरेक्शन में हम Z एक्सिस रखेंगे। Okay, look at this guys, this is a Z axis. Now I have selected Z axis as a pulling direction. This will help you to rotate the feature during product. हमें इसे पावर कॉपी करना है हमारे प्रोडक्ट पे, जैसे कि मैप पॉकेट हो, डोर ट्रिम हो, या ऑटोमोटिव पार्ट्स है, उस पर हमें ये इसको प्लेस करना है। हम वहाँ जब प्लेस करेंगे तो हमें वो रोटेट करना पड़ता है, इसके वजह से हमें Z एक्सिस देना है। ये एक्सटर्नल 4 फेसेस है, इसको भी हम ड्राफ्ट देंगे। इसका ड्राफ्ट हम 15 डिग्री देंगे, पहले वाला 0.5 दिया था। Pulling direction is again Z axis. Look at this guys, this is a material addition draft. तो ये देखिए, ये जो रिब्स है 4 नंबर्स, ये सपोर्ट के लिए रिब्स है, और जो सेंटर वाला पैड है वो हमारा वेल्डिंग सिलेंडर का मेन है, जो वेल्ड होके प्लास्टिक पार्ट पे मेल्ट होके वो प्लास्टिक पार्ट पे जाएगा और प्लास्टिक पार्ट परमानेंटली फिक्स होगा। इस वेल्डिंग सिलेंडर का एज ए लोकेटर भी यूज करते हैं। तो यहाँ हमने यहाँ पे एक बॉडी ऐड किया, उसमें हमारा वेल्डिंग सिलेंडर ऐड किया है विथ बुलियन ऑपरेशन। सेकेंड अभी और एक हम करेंगे, इसको हम यूनियन ट्रिम करेंगे क्योंकि हमें बीच वाला निकालना है। प्लास्टिक में हमें यूनिफॉर्म थिकनेस मेंटेन करना होता है। तो हम ये देखिए, ये कीप फेसेस टू कीप में हम आउटसाइड वाली 4 फेसेस देंगे, तो इनसाइड वाला ये प्लस दिखाई दे रहा है वो निकल जाएगा। और प्रीव्यू किया तो ये देखिए ये ऐसे निकल गया। तो ये हमारा वेल्डिंग सिलेंडर बन गया है। दिस इज आवर वेल्डिंग सिलेंडर। यहाँ पे हम इसको फिलेट देंगे क्योंकि प्लास्टिक में कोई भी शार्प कॉर्नर नहीं होता है। तो यहाँ पे हम एज फिलेट देंगे 2 mm की। यहाँ पे 5 mm, उसको हम 2 mm करेंगे क्योंकि इस पे इंटरफेस हमारा बैठने वाला है, तो उसके लिए भी जगह चाहिए। 2 mm ओके। तो ये रहा हमारा वेल्डिंग सिलेंडर। अब इसको हम कोर कैविटी में कैसे क्लियर करते हैं ये भी देखेंगे। कोर कैविटी में क्लियर करने के लिए हमें एक एमटीडी ड्रॉ करना पड़ेगा। इसके लिए मैंने एक ज्योमेट्रिक सेट लिया, उसका नाम देता हूँ एमटीडी। एमटीडी यानी कि मेन टूलिंग डायरेक्शन। यहाँ पे देखिए ये ज्योमेट्रिकल सेट ऐड गया है, तो इस पॉइंट को भी हम उस ज्योमेट्रिक सेट में मूव करते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक लाइन ले लिया पॉइंट 1 पे, उसके बाद डायरेक्शन,
डायरेक्शन में जेड एक्सिस दे दूंगा, जेड कॉम्पोनेंट। ओके, तो ये रहा हमारा एमटीडी। इसके साथ हम ड्राफ्ट एनालिसिस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम उस लाइन पे राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज में जाके ग्राफिक्स में यहाँ से मैजेंटा कलर, सेकेंड डैश डैश और विड्थ उसकी 2 mm का सिलेक्ट किया। ओके, क्योंकि एमटीडी हमेशा मैजेंटा कलर में रहता है और उसका थीम डैश डैश टाइप होता है। इसके बाद चलो तो हम ड्राफ्ट एनालिसिस करते हैं। ड्राफ्ट एनालिसिस करने के लिए हमें चलो यहाँ से इंसर्ट के बाद एनालिसिस के बाद ड्राफ्ट एनालिसिस। ये देखिए यहाँ पे एक एरर आ गया क्योंकि हमने इस पार्ट को मटेरियल मोड में ओपन नहीं किया, इसलिए हम नीचे जाएंगे। ये कस्टम है, इस पर क्लिक करेंगे। ये देखिए यहाँ पे नीचे मटेरियल है, ये देखिए मटेरियल, तो यहाँ पे मटेरियल पे क्लिक करेंगे। ओके, यहाँ से अब मटेरियल मोड ऑन हो गया है। अब फिर से एक बार हम ड्राफ्ट एनालिसिस करेंगे, फिर से इंसर्ट एनालिसिस ड्राफ्ट एनालिसिस। ये रहा ड्राफ्ट एनालिसिस। ये विंडो हमारे सामने, आपके सामने है। ये इसका कलर कोडिंग है। इसका जो टॉप है वो 0.48 डिग्री से हमें क्लियर करना है, तो हम उस पर डबल क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे हम 0.48 करेंगे। ओके, 0.48 को ग्रीन कलर का रखना है। इसके बाद हम कंपास को पिक करके होल्ड करके एमटीडी पे रखेंगे। एक बार दोबारा करेंगे, ये देखिए, और हमने एमटीडी पे उस पर रख दिया। उसके बाद होल्ड करने का, एक बार फिर से उसको मूव करने का उसी एमटीडी पे, और एक बार फिर से उसको लॉक की प्रेस करने का। इसके बाद हम उस बॉडी को क्लिक करेंगे। तो जैसे बॉडी पे क्लिक करेंगे हम, ये देखिए बॉडी अभी कोर कैविटी एनालिसिस के लिए तैयार है। तो इसके लिए हम एक बार इनवर्स बटन दबाएंगे। ये देखिए, इसके बाद जब ग्रीन हो जाएगा, ये देखिए हमने यहाँ से इनवर्स किया तो ये ग्रीन हो गई। ये ग्रीन वाली बॉडी कोर कैविटी में क्लियर होती है। अगर आपको इस फाइल की कैड फाइल चाहिए तो नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपको इस फाइल की कैड फाइल पे दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। अगर मैंने कोई ड्राफ्ट को डीएक्टिवेट किया तो ये देखिए वो ब्लू कलर में दिखता है, यानी कि वो कोर कैविटी में क्लियर नहीं हो रहा है। तो हमें सारे ड्राफ्ट देने हैं, कम से कम 0.5 ड्राफ्ट देना चाहिए। तो ये देखिए हमारा पार्ट पूरा, वेल्डिंग सिलेंडर पूरा तैयार हो गया है। थैंक यू सो मच गाइज, प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू सो मच।